डे 27 ऑफ मस्जिद तामीर। आज हम आपको हमारी मस्जिद का आगे का काम दिखाएंगे। तो आप देख सकते हैं जहाँ पे इमाम साहब नमाज़ पढ़ाते हैं वो पहले से ही बन चुका था, और ये इधर इमाम साहब का कमरा बना हुआ है उस तरफ कोने पे जहाँ पे इमाम साहब रहेंगे, और ये सारा सामान रखा हुआ। और ये आप देख सकते हैं दूसरी मंजिल पे चढ़ने का रास्ता थोड़ा सा कंप्लीट हो चुका है, और इस फ्लोर पर जीना बनाएंगे ताकि हमारी मस्जिद डबल मंजिल बन सके। और ये देख सकते हैं इधर भाटे जमा के पूरी जगह प्लेन कर दी गई है, और आप देख सकते हैं माशाल्लाह से हमारी मस्जिद का काम बढ़ता जा रहा है। और ये इस टीन शेड में अभी की हाल में नमाज होती है, और ये बाहर की दीवार भी तोड़ने लगे हैं। और ये जो सामने आप देख रहे हैं छोटा सा ग्रीन कलर का ये टॉयलेट है। और आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा हमारी वीडियो को शेयर करें और